देसी दवाई गारंटी इलाज में आपका स्वागत है। आपने मेरे रिकॉर्डिंग पहले पसंद की, बहुत अच्छा लगा। अब मैं आपको खांसी का इलाज बताती हूँ। भी खांसी है या खांसी हो रही है, उसके लिए मैं इलाज बताती हूँ। सुबह शाम गरारे करो और अमरूद का पत्ता, आड़ू का पत्ता, अदरक, लौंग और मरवे के पत्ते, सेंधा नमक, इनकी चटनी बनाओ और उसको खाओ। और गरम मसाले में एक पीपली होती है, पीपली को निकाल करके उसका पाउडर बनाओ, उसको शहद में मिलाकर रखो, सोते समय उसको चाट लो। आप 2-3 दिन करोगे ऐसे, आपकी खांसी सही हो जाएगी, आप स्वस्थ, हम खुश हो जाएंगे। आज मैं घुटनों के दर्द की दवाई बताती हूँ। घुटने के दर्द जैसे उठते हुए दर्द होता है, चलते हुए दर्द होता है, बैठने में भी दर्द होता है घुटनों में। आप अम्बा हल्दी मंगवाइए, आप अम्बा हल्दी मंगवाइए और अलसी, इन दोनों को पीसो और उसमें आटा मिलाओ, मिला करके आटे की तरह से उसको मान लो और रात को अपने घुटनों पे रख करके उसको बांध के सो जाओ। आप 3 महीने तक करना, आप चलने लगोगे, आपके घुटने के दर्द भी बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, उठने बैठने में दिक्कत नहीं होगी, आप ठीक हो जाओगे, हम खुश हो जाएंगे। आप इसको लाइक करना।